अगर आपके फोन का स्पीकर बहुत धीमा बज रहा है, बहुत हद तक धीमा बज रहा है, जैसे आपने फोन नया लिया था उससे भी आजकल आपका फोन का स्पीकर जो यहाँ पर धीमा बजने लग रहा है, तो गाइस टेंशन की कोई बात नहीं, वीडियो को पूरी देखना और आपका फोन का स्पीकर वीडियो के एंड में ऐसे बजेगा गाइस जैसे ही कोई डीजे बजता हो गाइस। हाँ गाइस, आपके फोन का स्पीकर ऐसे बजेगा जैसे कोई डीजे बजता है। वेलकम गाइस, स्वागत है आपका एफ टेक ज्ञान में। मेरा नाम है फरहान शेख। तो गाइस आज तो आपके फोन का स्पीकर हम बजा के रहेंगे गाइस। वीडियो पूरी दिखाऊंगा, डिटेल के साथ देखना, इसकी बिल्कुल मत करना। दो ही सेटिंग है, सेटिंग पूरी देख लेना गाइस, सेटिंग कर लेना आपके फोन में और देखना कि आपका फोन का स्पीकर किस तरह बज रहा है। बजने के बाद गाइस इस वीडियो में वापस से आकर कमेंट जरूर कर देना गाइस। हाँ, अगर मेरे चैनल पर आप नवे हो तो सब्सक्राइब जरूर करना हो, लाइक तो बनता है गाइस। तो बिना किसी देरी के बढ़ते वीडियो में आगे चलिए। गाइस यहाँ पर पहले आपको क्या करना है, आपके फोन के सेटिंग में चले जाना है। जैसे कि मैंने मेरे फोन का स्क्रीन यहाँ पर शो ही करा दिया है गाइस। जैसे कि मैं फोन के सेटिंग में चले जाता हूँ, वीडियो को पूरी देखना गाइस। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे आना है, नीचे आना है और नीचे आना है गाइस। नीचे आने के बाद यहाँ पर एडिशनल सेटिंग बोलकर आपके फोन में लिखा होगा, फिर उसको आपको क्लिक कर देना है। उसे क्लिक करने के बाद गाइस आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे आना है थोड़ा सा। यहाँ पर एसिबिलिटी बोलकर लिख कर आया होगा आपके फोन में, उसे यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। इसे क्लिक करने के बाद आप किसी के फोन में कुछ अलग अलग तरह के ऑप्शन शो होते हैं। जैसे कि यहाँ ऊपर वाले हेडलाइन पे ऑप्शन कुछ शो होते हैं, उनको ऐसा स्क्रॉल करना होता है। कई सारे आपके फोन में ऑप्शन दिखाएगा, आपको यहाँ पर ढूंढना है सिर्फ मुन्नू। क्या ढूंढना है आपको? मुन्नू। जैसे दिखाता हूँ ऐसे आप हम ढूंढते हैं मुन्नू। नीचे आना है, नीचे आना है, देखते हैं मुन्नू मुन्नू। ये रहा गाइस, मुन्नू ऑडियो। हमें ढूंढना है गाइस मुन्नू ऑडियो। बस यहाँ पर बस स्क्रॉल करो, इधर करो उधर करो, आपके फोन में आपको कुछ भी करना है गाइस। यहाँ पर मुन्नू ऑडियो ढूंढना है। मैं तो यहाँ पर ढूंढ कर दिखाई दिया हूँ कि मुन्नू ऑडियो को आपके फोन में ये बहुत हद तक बंद होगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, इसे गाइस बनने रखना है गाइस। आपको अगर आप स्पीकर की आवाज जोरों शोरों की चाहिए तो इसे आपको ऑन कर लेना है। जैसे मैं ऑन करता हूँ इसको, ऑन करने के बाद बस बस खत्म गाइस, आपका काम यहाँ पर खत्म हो गया। कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का, ये अश्लील है ये लोना। अब आपका फोन एकदम बजेगा गाइस डीजे की तरह, मतलब गाइस डीजे की तरह ही बजेगा। आपको अभी यहाँ पर सेटिंग खत्म नहीं होगा गाइस, बढ़ते गए दूसरे सेटिंग की ओर। आपको इतने सेटिंग कर कर आपको डायरेक्टली बैक ले लेना है। बैक लेने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, डायरेक्टली जाना है प्ले स्टोर पे चले जाना है। प्ले स्टोर आपके फोन में तो होगा ही, नहीं होगा तो गाइस वीडियो बहुत सारी मिल जाएगी यूट्यूब पर, देख लेना। तो गाइस प्ले स्टोर को हम यहाँ ऊपर कर लेना है, ऊपर सर्च बार में क्लिक कर लेना है और आपको यहाँ पर लिखना है सुपर वॉल्यूम बूस्टर लिखना है। क्या लिखना है गाइस? सुपर वॉल्यूम बूस्टर। आपको अगर लिखना नहीं आता तो गाइस कोई टेंशन की बात नहीं है, आपको माइक ओपन करना है और बोल देना है सुपर वॉल्यूम बूस्टर करके बोल देना है। मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर बहुत सारे ढेर सारे फेक वाले भी वॉल्यूम बूस्टर आ जाएंगे, जो आपके फोन का स्पीकर जो है बहुत जोरों शोरों से बजाने लगेंगे और स्पीकर यहाँ पर आपका फट जाएगा और आप परेशान हो जाओगे कैसे, और आपको लग जाएगा चूना 1,500 से 2,000 रुपए का या 200-250 रुपए तक का लग जाएगा। तो कैसे आपको क्या करना है, थर्ड वाले ऑप्शन पे आ जाना है। जैसे कि यहाँ वॉल्यूम बूस्टर पे जो मैं क्लिक करता हूँ, इस वाले ऑप्शन में आपको आ जाना है। आपको इसी दिन यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। आप ही के सामने मैं इंस्टॉल कर दिखा रहा हूँ। जैसे कि इंस्टॉल हो ही रहा है, बस फास्ट हो जाएगा क्योंकि मेरे पास जो है वाईफाई डीलिंग का जो लगा हुआ है, बहुत हद तक स्पीड देता है गाइस। इसका भी वॉल्यूम बहुत तेजी से बजता है वाईफाई का। तो गाइस जैसे कि यहाँ पे इंस्टॉल हो गया, हमें बात करते करते इंस्टॉल के बाद छोटा मोटा स्कैनिंग होता है। हमेशा आपके फोन में आपको स्कैनिंग मोड ऑन ही करके रखना है। आपको प्ले स्टोर सेटिंग में मिल जाएंगी स्कैनिंग मोड। अब स्कैनिंग होने के बाद गाइस आप यहाँ को डायरेक्टली आपको ऐसे से ओपन कर लेना है। वीडियो पूरी देखना, अभी स्किप मत करना गाइस, वीडियो खत्म नहीं हुई, थोड़ी सी बची हुई है। और अब इसे यहाँ पर क्या करना है गाइस, हमें इसे इधर ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद गाइस यहाँ पे क्या करना है, हमें जो वॉल्यूम मिनिमम आपका होगा उसे यहाँ इजीली बजाकर चेक कर लेना है। यहाँ बजाकर चेक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन आ जाएंगे 125, उसे पहले क्लिक करना है। फिर आपको वॉल्यूम फिर से बजा के चेक करना है। फिर आपको 150 पे क्लिक करना है, फिर वॉल्यूम बजा के चेक करना है। फिर आपको 175 पे क्लिक करना है, फिर आपको वॉल्यूम बजा के चेक करना है। क्योंकि गाइस डायरेक्टली आपको यहाँ से मैक्सिमम नहीं कर लेना है। मैक्सिमम करने से क्या होगा, आपका फोन का स्पीकर यहाँ पर फट भी सकता है गाइस, तो आपका नुकसान हो सकता है। तो आपको क्या करना है, डायरेक्टली मैक्सिमम नहीं कर लेना है। आपको धीरे धीरे 125, 150, 175 यहाँ तक ही करना है आपको वॉल्यूम। और आपको नीचे वाले ऑप्शन पे आपका सॉन्ग सेलेक्ट होगा और इसे आपको क्लिक कर लेना है। सॉन्ग सुन के वॉल्यूम चेक कर लेना है। चेक करने के बाद क्या करना है, नीचे वाले ऑप्शन को भी ऑटो बूस्टर ऑन डिवाइस रिबूट, जो नीचे वाला ऑप्शन है गाइस, आपको यहाँ पर इसे भी इनेबल कर लेना है।
इसे इनेबल करने से क्या होगा, अगर आप कभी फोन आपका स्विच ऑफ करके ऑन करेंगे तो भी आपकी यहाँ की सेटिंग यहाँ पर जो है भी कभी बिगड़ेगी नहीं गाइस। Oh my God! Wow! यहाँ की सेटिंग थोड़ी भी आपकी यहाँ से नहीं बिगड़ेगी। सो गाइस ये थी हमारी आपका छोटे से फोन के छोटे स्पीकर को डीजे में बजाने की सेटिंग। तो गाइस वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना। ऐसे अगर वीडियो देखना चाहते हो गाइस तो अगर आपको टिप्स सारी पसंद आती है गाइस और आपको अजीब तरह की सेटिंग देखना पसंद है फोन में आपके, तो वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।